यार पता नहीं मेरी गाड़ी में बहुत ही ज्यादा कुछ सीरियस इश्यू हो गया है। जैसे कि मैं बाहर से देख रहा हूँ ना तो बिल्कुल भी आवाज नहीं आ रहा है। जैसे दरवाजा खोलूंगा ये देखो, ये तो तू मुझे हमेशा यहाँ पे बैठा के रख दिया है, इतना लेट हो रहा है, मुझे ऊपर जाना भी देखा, ये देखो जैसे बंद हो गया, एकदम साइलेंस, कोई आवाज नहीं आ रही, एकदम कुछ भी नहीं। और जैसे दरवाजा खोलता हूँ ना गाड़ी का किसके साथ ये प्रॉब्लम होता है। क्या मतलब है टाइम ये भाई कार वाले गाड़ी वाले समझे। ये देखो पता नहीं कुछ बहुत ज्यादा हमारे पास तो ये भी नहीं है, आवाज कैसे बंद करेंगे। है बाहर से तो एकदम साइलेंट